तेलंगाना के दारुल हुकूमत हैदराबाद समेत रियासत के कई मुकामात पर बारिश हो रही है। पुराने शहर के साथ साथ सिकंदराबाद, एलबी नगर, मलकाजगिरी, बेगमपेट और दीगर इलाकों में शदीद बारिश हो रही है। सड़कों पर बड़े पैमाने पर पानी जमा होने से सुबह के औकात में दफातर को जाने वालों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। रियासत तेलंगाना में मानसून सरगर्म है। महकमे मौसमियात ने कहा कि तेलंगाना के अजला आदिलाबाद, निर्मल, निजामाबाद, जगतियाल, राजिन्ना, सिरसिल्ला, वरंगल रूरल, वरंगल अर्बन, जनगांव, सिद्दीपेट, यादाद्री, भोंगीर में आइंदा 24 घंटों के दौरान शदीद से शदीद बारिश का इम्कान है। इसी तरह विकाराबाद, संगारेड्डी, मेदक और कामारेड्डी अजला में भी इसी तरह की सूरत हाल का इम्कान है। आइंदा 24 घंटों के दौरान तमाम अजला के बाज़ मुकामात पर रफ्तार से तूफ़ानी हवाएं भी चलने का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। आइंदा 5 दिनों के दौरान बेशतर मुकामात या फिर कई मुकामात पर हल्की ताऔसत फिर या गरज चमक के साथ बारिश की पेश क़ियासी भी की गई है। अल ज़बीहा लाइफ स्टॉक प्राइवेट लिमिटेड अपनी कुर्बानी की ऑनलाइन बुकिंग से इस्तेफादा करें। अल ज़बीहा वेबसाइट के जरिए कुर्बानी की बुकिंग कीजिए। अपनी कुर्बानी के जानवर का गोश्त गरीबों और मिस्कीनों में तकसीम करिए या फिर अपने घर भी मंगवा सकते हैं। मुख्तलिफ मुकामात पर बनाए गए पॉइंट्स के जरिए कुर्बानी का गोश्त हासिल करिए। कोरोना वबा के इस दौर में अपनी कुर्बानी महफूज तरीके पर अदा करें। मुफ्तियान इकराम की निगरानी में कुर्बानी का अमल आला और उम्दा क्वालिटी पर मबनी पैक अल ज़बीहा लाइफ स्टॉक प्राइवेट लिमिटेड गुज़िश्ता 6 सालों से आपकी खिदमत में। अल ज़बीहा लाइफ स्टॉक प्राइवेट लिमिटेड अपनी कुर्बानी की ऑनलाइन बुकिंग की सहूलत से इस्तेफादा करिए या हमारी वेबसाइट मुलाहिजा कीजिए।